ये क्या है भाई? क्या है इसमें? भाई सब बोलते हैं कि यहाँ पे घोड़े की टाप की आवाज़ आती है। अच्छा जी। तो गाइस ये है एक छोटा सा कुआं टाइप जो कि तारागढ़ की चढ़ाई के दौरान हमें मिला। ये क्या है भाई? क्या है इसमें? भाई सब बोलते हैं कि यहाँ पे घोड़े की टाप की आवाज़ आती है। अच्छा जी। वो मालूम नहीं। देखो गाइस, यहाँ पर कहते हैं कि घोड़े की टाप की आवाज़ आती है। कान लगा के सुनते हैं। कहते हैं यहाँ पर घोड़े की टाप की आवाज़ आती है, तो एक बार हम ट्राई करते हैं। आवाज़ तो लग रही है थोड़ी बहुत, हाँ ऐसी आवाज़ लग रही है थोड़ी, टुक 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 ऐसी आवाज़ लग रही है, बट थोड़ा फोकस से आपको सुनना पड़ेगा। दिल की आवाज़ वैसे कर रही है। हाँ। सो गाइस फाइनली तारागढ़ की जो चढ़ाई है वो तो हमने मतलब ऑलमोस्ट 80% तो कंप्लीट कर ली है। और जब हम ऊपर जा रहे थे तो कुछ हमें एक हिस्टोरिकल प्लेस मिला जहाँ पर एक छोटी सी, मतलब आप इसको कुआं बोल सकते हो या छोटी लेक बोल सकते हो। और ये देखो आपको दिख रहा होगा पूरा, मतलब ग्रीन ग्रीन लग रहा है ये आपको पूरा ओवरव्यू। और यहाँ पर एक ये भी जगह है जहाँ पर कहते हैं कि घोड़े की टुक टुक की आवाज़ आती है। तो अभी हमने ट्राई किया तो थोड़ा थोड़ा मैंने भी फील किया कि मतलब कुछ वॉइस आ रही है। एक बार दोबारा ट्राई करते हैं। थोड़ा तो लग रहा है कुछ लिटिल बिट वॉइस लग रही है कि मतलब बैकग्राउंड में कुछ टुक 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 की आवाज़ आ रही है। बाकी मेरे को तो लगा, बाकी इनसे पूछते हैं। ये अभी कैसे आवाज़ आ रही है भाई? देखो इनसे पूछते, आवाज़ आ रही है? बताओ। आवाज़ आ रही है? आ रही है, थोड़ी बहुत आवाज़ आ रही है। और ये मतलब इसकी छोटी सी लेक टाइप है। तो चलो इसकी हिस्ट्री के बारे में जानते हैं, पूछते हैं। यहाँ पर जो भैया बैठे हुए हैं उनको पूछते हैं और लेते हैं इसकी हिस्ट्री की डिटेल्स। अस्सलाम वालेकुम। ये कौन सी जगह है भैया? ये भैया बताएंगे पूरी इन्फॉर्मेशन। ये तो घोड़े का टाप बोलता है। इसे क्या बोलते हैं? घोड़े की टाप। अच्छा। तो बावड़ी है। अच्छा। वाला है ये बावली है, बावड़ी। इसे बोलते हैं बावड़ी। ठीक है। तो सामने वाला कारबला है। हाँ, ये सामने वाली जगह है ये करबला है। ये कारबला है। अच्छा। तो भैया कह रहे हैं यहाँ पर घोड़े की मतलब किसकी चीज़ की आवाज़ आती है? पेड़ की जो टाप मारा था ना। हाँ। वही आवाज़ अच्छा अच्छा अच्छा। तो ये कितने साल पुरानी है? ये बचपन से आ रहा है। कितना हो गया होगा मतलब? वो तो सर हमारा अब्बा का से पहले से आवाज़ आ रहा है। अच्छा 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 अच्छा। तो भैया कह रहे हैं ये बहुत पुरानी मतलब बावली है। और मतलब इनकी कितनी पुश्ते, आप तो भैया स्टार्टिंग से यहीं पर ही होंगे? नहीं हमारा उस्ताद है। अच्छा, इनके भी एक उस्ताद है। तो आप लोग इसका पूरा टेक केयर करते हो? हाँ तो देखभाल करता है दरगाह की तरफ से। अच्छा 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 अच्छा। दरगाह तरफ से हम लोग के यहाँ से। अच्छा, तो गाइज़ ये दरगाह की तरफ से इनको यहाँ अपॉइंट कर रखा है और यही लोग यहाँ की टेक केयर करते हैं। ठीक है। और जो भी टूरिस्ट आते हैं उनको ये सारी इन्फॉर्मेशन शेयर करते हैं यहाँ की, कि घोड़े का टाप देख लो। घोड़े की टाप देख लो। और मतलब जो भी ये हिस्टोरिकल प्लेस है इसका पूरा टेक केयर करना। ठीक है। और यहाँ का मतलब जगह का पूरा ओवरव्यू देना। तो भैया ने हमें कुछ इन्फॉर्मेशन शेयर करी है। ठीक है। तो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगा और आप लोग भी देख सकते हो और आप लोग भी यहाँ आके ये एक्सपीरियंस फील कर सकते हो। तो ये देखो बहुत
बहुत से लोग यहाँ पर आ रहे हैं और मतलब चेक कर रहे हैं। देखो थोड़ा जूम करके दिखाता हूँ आपको एक बार। वैसे तो मैंने भी चेक किया था, मेरे को भी थोड़ा बहुत फील हुआ था, कुछ थोड़ी बहुत लिटिल वेट वॉइस आ रही है। लगाओ 400 रुपये लगाओ, एक कान बंद करके लगाओ 400 रुपये। तो भैया एक चीज़ और बताइए, हाँ जी, जो इसमें वॉइस आ रही है उसका क्या मेन मकसद है? वो तो मेरा साहब का घोड़े था ना, अच्छा। उनका कारण से टाप मारा था ना, 3 निशाना है घोड़े का। हाँ। एक ऊपर है, एक इधर जादू का पत्थर है, एक इधर है। अच्छा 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 माजार है, घोड़े का माजार ऊपर में है। अच्छा अच्छा अच्छा। तो भैया कह रहे जा हैं, रहा है ना, उधर जा रहा है ना, ऊपर हाँ, भी जा रहा है ना। हाँ ज्यादा तो रहोगे ना, हाँ। बस वही। अभी ज़ारत यहाँ से कितनी दूर है? बस आराम से जाओगे तो 10-15 मिनट का है। तो भैया कह रहे हैं 10 से 15 मिनट का टाइम लगेगा ऊपर जाने के लिए। तो यहाँ पर 3 घोड़े की नाल की दरगाह बोलते हैं ना? घोड़े का माजार है। हाँ, घोड़े की मज़ार है, ठीक है। तो एक यहाँ है, एक जादू के पत्थर के आसपास है, एक ऊपर है, ठीक है। सो काफ़ी अच्छा लगा भैया से मिलके, भैया ने कुछ हमें इन्फॉर्मेशन शेयर करी। सो ये आप देख सकते हैं, ये आनंद सागर है, राइट। आना सागर भी इधर है। हाँ, ये आनंद सागर है, ठीक है। भावड़ी तो भैया पानी पीता है। थैंक यू सो मच ठीक है, चलो। फॉर शेयरिंग दिस इन्फॉर्मेशन, ठीक है। चलो चलते आगे की तरफ। तो जैसे ही हम आगे बढ़े, आगे की तरफ पहुंच के हमें एक छोटी सी मतलब चाय की शॉप मिली, जहां से हमने कुछ चाय ऑर्डर करी और कुछ खाने का सामान ऑर्डर किया, और अब हमने खा पी लिया है। तो अब हम जा रहे हैं आगे की तरफ। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना। तो तब तक के लिए गुड बाय।